अगर कोई पूछे कि पंजाब में ऐसी क्या खास बात है तो उन्हें ये वीडियो दिखा देना। जिस वक्त पंजाब अपने इतिहास की सबसे बड़ी तबाही के मंजर से गुजर रहा है, उस वक्त भी पंजाब के लोगों ने अपना धर्म, अपना कर्म और अपनी इंसानियत नहीं छोड़ी। इस दर्द भरे दौर में भी पंजाब के लोग लंगर लगा रहे हैं और एक दूसरे की मदद कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि वही लोग लंगर लगा रहे हैं जो इस वक्त मुसीबत में है। इंसान तो इंसान, जानवरों तक के हाथ को थाम कर रखा है पंजाब के इन लोगों ने। ये है पंजाब की असली पहचान, सेवा, धर्म और इंसानियत। वाहिगुरु जी से प्रार्थना है कि पंजाब की इस पंजाबियत को हमेशा संभाल कर रखना।